हाँ, तो मैं आपका बिस्मिल्लाह आप देखना मेरे चैनल टेक्निकल बिस्मिल्लाह। आज हम रिपेयर करेंगे हेयर कार्ड। हेयर कार्ड बीच में से टूट गया है, हम इसको आज सोल्डिंग करेंगे। हम आज इसको चलिए सोल्डरिंग करते हैं। हेयर कार्ड का पॉइंट है, आप देख सकते हैं। ये जो है इसका ये जो है ग्राउंड है, ये राइट वाला, ये लेफ्ट वाला, ये ग्राउंड। इसको पहले सबसे पहले हम सोल्डिंग करते हैं, उसके बाद थोड़ा पेस्ट देके इसको भी सोल्डिंग, इसको भी सोल्डिंग। उसके बाद इन सब पॉइंट को थोड़ा थोड़ा पेस्ट देके सोल्ड कर लीजिए। उसके बाद चलिए दोस्तों, उसके बाद इसका हमें दो दो ईयर, वन ईयर कट का, टू ईयर कट, इसका जो 4 पॉइंट होता है, इसका आपको राइट लेफ्ट वाला मैं बता दूंगा। इसका सबसे पहले तो माइनस को आप चेक करेंगे, माइनस नेगेटिव। अब ये देख सकते हैं, मैं सिंपल सा बता दूंगा आपको। इसका माइनस जो है ये है, दो बॉल, ये लाल वाला प्लस है, ये वाला इसका माइनस है, मतलब कि ये दोनों हो गया एक पॉइंट नेगेटिव। इन दोनों का पॉजिटिव, ये है राइट वाला यार, ये है लेफ्ट वाला, ये है ग्राउंड। इस दोनों वर्ड को सबसे पहले सोल्व करते हैं पेस्ट देके। अब सबसे पहले तो सोल्व कर दीजिएगा क्योंकि आसानी होगी जब भी। तो चलिए हम पहले इस सबको सोल्व कर देते हैं। मैंने पेस्ट लगा दिया है। हम इन तीनों वर्ड को सबसे पहले सोल्व कर देते हैं, उसके बाद हम आपको दिखा देंगे कि कैसे आप जोड़ो। चलिए दोस्तों, हमने इसको ऑलरेडी सोल्व कर लिया है। इसको हमने ऑलरेडी सोल्व कर लिया है। अभी ये है ग्राउंड, ये राइट है, ये लेफ्ट। हम इन तीनों पॉइंट को आप जोड़ के आपके सामने दिखाते हैं। हमारा इंटरफेस है, हम इसको सोल्व कर लेते हैं। हम थोड़ा सा, और आप हमारे चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके लाल बटन को, घंटी आइल को प्रेस कर लो, क्योंकि मैं ऐसे ही रिपेयरिंग वाला वीडियो, टेक्निकल से जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को शेयर करूँगा। सबसे पहले तो इसको हम रख लिया हमने। इसका सबसे पहले जो है ग्राउंड वायर को हम जोड़ते हैं। इसका ग्राउंड वायर को जोड़ते हैं सबसे पहले। चलिए सबसे पहले राइट वाला, लाल वाले को राइट, हमें राइट। अभी देंगे हम ग्राउंड। अब देंगे हम जो हमारा इंटरफेस है,
उसको देंगे हमारे लेफ्ट वाले से। दोस्तों ये वीडियो थोड़ी तो लंबी हो, और आप इसको लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि आप भी कुछ सीख सकते हो हमारे इस चैनल में। हमने सबसे पहला वीडियो डाला है कि सोल्डरिंग कैसे करते हैं, आप उसको जाके देख लो। हमने अभी इसे को जोड़ लिया है, आपके सामने हम आपको दिखाते हैं, चिंता न करिए। चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि इसको कैसे हमने सोल्ड किया। बाय द वे ये है हमारा सोल्ड। तो दोस्तों ये 100% वर्क करेगा। मेरे पास तो 2 मोबाइल नहीं है, इसलिए मैं इसको नहीं चला सकता। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब टू माय चैनल और घंटे बेल को प्रेस करके लाइक करो यार। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।